नमस्ते दोस्तों, नीलू की किचन में आज फिर से आप लोगों का स्वागत है। तो नीलू की किचन में बनने जा रहा है मलाई पनीर मसाला और साथ में खाने के लिए मैं पुलाव बना रही हूँ। तो ये देखिए मैंने पनीर ले रखा है। ये घर का फाड़ा हुआ पनीर है जो मैंने घर में गाय का दूध से बनाया है। ये पनीर फाड़ा है तो वही मैंने लिया है। और ये देखिए मैं छोटे छोटे पीस में काट रही हूँ पनीर को और इसे तेल में तल लूँगी, सरसों के तेल में। ये तला हुआ पनीर खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगता है और बहुत कच्चे पनीर का भी बनाते हैं तो वो अपना अपना स्वाद है, सबका पसंद अलग अलग होता है। तो मुझे तो तला हुआ पनीर पसंद है तो मैं ऐसे ही बनाती हूँ, तलकर, हल्का तलकर। और इधर मैंने शिमला मिर्च ले रखी हूँ। शिमला मिर्च को बड़े बड़े स्लाइस में काट ली हूँ और प्याज को बड़े बड़े स्लाइस में काट कर उसे खोल ली हूँ। और इधर बीच का पार्ट जो होता है मैं उसे कढ़ाई में फिर से तल कर निकाल रही हूँ। और इधर मैं हरा मिर्ची, बीच का पार्ट का प्याज और टमाटर, लहसुन, अदरक सबको मैं फ्राई करके मिक्सी के जार में उसे दरदरा सा कूट लूँगी। और इसमें मैं भूनते समय एक मुट्ठी कागजी बादाम भी डाला था, उससे टेस्ट इसका बहुत अच्छा लगता है। आप काजू भी डाल सकते हैं, उससे और भी टेस्ट बढ़िया लगता है। मैं सबको फ्राई करके मिक्सी के जार में पीस ली हूँ। इधर मैं फिर से कढ़ाई चढ़ाकर हल्का सरसों का तेल, तेज पत्ता, जीरा डाल करके और इसमें लहसुन उसे भी मैं फ्राई करूँगी। फ्राई करने के बाद जो हमारा पिसा हुआ मसाला है उसे मैं डालकर अच्छे से भूंजूँगी। तो ये देखिए मैंने लहसुन भून ली और हरा मिर्ची, अदरक उसे भी मैं इसमें फ्राई कर ली हूँ। और सारा मसाला मैं डालकर मिक्सी के जार में थोड़ा सा पानी डालकर सारे मसालों को मैं इसमें डाल दी हूँ और उसे अच्छे से फ्राई की हूँ। इतना फ्राई की हूँ कि तेल छोड़ने लगा। तो फिर मैं इसमें नमक, हल्दी पाउडर, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर, काली मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर सबको फ्राई कर दी हूँ, इसमें डालकर अच्छे से फ्राई की हूँ। और लास्ट में सारे प्याज, पनीर, शिमला मिर्च सबको डालकर हल्का पानी, जितना आपको ग्रेवी बनाना है रखना है उस अनुसार आप पानी डाल सकते हैं। और ऊपर से मैं धनिए से गार्निश की हूँ और मैगी मसाला डाली हूँ लास्ट में। और गोलकी पाउडर, जीरा पाउडर ये सब मैं डाली हूँ। और घर का कूटा हुआ हमारा गरम मसाला में बड़ी इलायची, छोटी इलायची, लौंग, दालचीनी, ये सब, सहजीरा, यही सब बेसिक मसाला जो होता है वही मैं डालकर बनाई हूँ। और ये देखिए घर का दूध का ताज़ा मलाई है उसे भी मैं डाली हूँ इसमें फेंट कर, मिलाकर। इधर पुलाव बनाने के लिए मैंने कुकर चढ़ा ली हूँ। कुकर में घर का घी, जो कि गाय का ये घी है, शुद्ध गाय का घी है, घर का बनाया हुआ, उसे मैंने डाला। उसमें जीरा, तेज़पत्ता सबको डाल करके आप चाहें तो इसमें ड्राई फ्रूट भी भून सकते हैं, डाल सकते हैं। घी में डालते समय आप फ्राई कर लीजिए काजू, किशमिश। और मैंने नहीं डाला, मैं सिंपल ही बनाई हूँ। और जितना आपको चावल अपने अकॉर्डिंग चावल डालिए। ये इंडिया गेट बासमती राइस है, ये मैंने सबको डाला है। डालकर आप चावल के अकॉर्डिंग पानी डाल सकते हैं। तो हमारा ये पुलाव बनकर तैयार है। मैंने 2 सीटी लगाया है इसमें, ज़्यादा नहीं, 2 सीटी में ही हमारा पुलाव तैयार है। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी दोस्तों ज़रूर बताइएगा कमेंट में। और हमारा वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और एक बार आप ज़रूर बनाइएगा और खाइएगा और अपने अनुभव हमारे साथ शेयर कीजिएगा कि कैसा लगा आपको ये रेसिपी। थैंक यू।